इस टोमेटो केचप की मदद से आप एक ऐसा वोल्केनो तैयार कर सकते हैं जिसमें इरप्शन बहुत ज्यादा टाइम के लिए होगा। बस हमें और एक चीज की जरूरत होगा और वो है बेकिंग सोडा। तो चलिए अब इन दोनों से वोल्केनो तैयार करते हैं। पहले तो इस फ्लास्क के अंदर सॉस को डाल लेना है, फिर इसमें लगभग 50 ml वाटर ऐड करेंगे और इस वाटर में हमने थोड़ा सा विनेगर भी मिक्स किया हुआ है और अच्छे रिजल्ट के लिए। आखिर में जब हम इसमें बेकिंग सोडा को डालेंगे तो इरप्शन शुरू हो जाएगा। दोस्तों क्या आप बता सकते हैं केचप के अंदर कौन सा एसिड रहता है? और गाइस यहाँ पर इरप्शन लगभग 3 मिनट तक कंटिन्यूअसली चला।